बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज जी फ़िलहाल जो है ना वो दुम्बे जो हैं वो खोले हुए हैं, खोल के उन्हें घुमा फिरा रहे हैं और खिला पिला रहे हैं। अभी जो है बारिश लग पड़ी थी तो इस दरख्त के नीचे जो है ना वो ले आए हैं, रुक गई थी अभी बारिश। और फिर थोड़े से आगे पीछे लेके चलते हैं और फ़िलहाल आज यही कर रहे हैं। उसके बाद जवाद अली जो है वो घास काट रहे हैं इन्हीं के लिए, ठीक है। तो बाकी जानवर जो है ना वो कुछ साइडों पे बंधे हुए हैं और कुछ जो है ना वो फार्म पे ही बंधे हुए हैं। ये जी थोड़ा सा कट है घास, बोल रहा है कि बकरी को डाल के आ जाओ और गाय जो है ना वो खोल के ले आओ। अभी एक बकरी को, छोटे बकरे जो बंधे हुए हैं बकरोटियाँ, उनको डालते हैं और फिर गाय जो है वो खोल के उधर लेके जाते हैं। अभी बारिश रुक गई है, हल्की सी हुई है, तो अभी ये काम करते हैं। पहले अभी घास वगैरह काटा है जी और बकरियों के लिए, दुम्बों के लिए, ठीक है। और अभी ये बैठे हुए हैं, अभी तकरीबन दिन के 1 हो रहा है और चलते हैं। बाकी जानवरों को जो है ना वो पानी वगैरह पिलाते हैं, दुम्बों को भी पानी पिलाते हैं। उसके बाद इनको छाँव में बांध देंगे, ठीक है। फिर शाम को 4 बजे जो है ना फिर यही रूटीन, जो घास काटना है, फिर दुम्बों को जो है ना ऐसे घुमाना फिराना है, यही चक्कर होगा। ये जी अभी इनको दाना पानी डाला है और इधर काफ़ी खुश हैं कबूतर, खुली जगह है ना थोड़ी ये। तो देखते हैं थोड़े टाइम के बाद ना इनको इधर छोड़ा करेंगे बाहर, इधर खेल मिल जाए ना, मिल घुल जाए तो उसके बाद जो है ना वो खुले छोड़ा करेंगे। उससे ये होता है कि एक्टिव रहते हैं। ये अभी इनको इधर इस जगह पे जो है ना लेली बांध दी है और बाकी जो हैं ये खड़े हैं, ठीक है। बाकी सारे खुले हुए हैं। अभी इनको इधर ही जिनको छोड़ दिया है, ठीक है जी। अभी आज तो उस तरह ठंडक है और अल्लाह आपका भला करे। वैसे तो ये इन्होंने पेट से ही भर लिया है, अभी घास सही से नहीं खा रहे थे तो इस वजह से इधर बंद कर दिया है। पानी वगैरह पिला के ना अभी थोड़ी सी इनको खुराक डालेंगे और शाम को जो है ना वो फिर अभी थोड़ी रेस्ट कर लेंगे, शाम को फिर ले जाएंगे इनको, ठीक है जी। और अभी जो बाकी बकरियां हैं उन्हें पानी पिलाते हैं उसके बाद ना, और गायें आपको दिखाते हैं, गायें भी खोली थी वो भी दिखाते हैं आपको। और उसके बाद जाएंगे 2-1 घंटे 3 घंटे रेस्ट करेंगे, फिर जो है वापस इधर ही फार्म पे आ जाएंगे। ये जी गाय जो है ये, इसको भी पानी पिलाया जवाद अली ने, ये बैठा हुआ है और इसको भी अंदर लेके जाते हैं। वो बकरी है वो बंदी है, उसे भी पानी पिलाते हैं और उसको उधर ही रहने देते हैं अभी, ठीक है। मतलब थोड़ी सी भूखी है ना तो इसको किला इसका बदला देते हैं किला बदला के किसी अच्छी जगह बांध देते हैं, ये खाए पिएगी, शाम तक ये भी पेट भर लेगी ये बछड़ी, इसको पानी पिला रहे हैं। इसके बाद इसकी बारी, फिर इसकी बारी, फिर इसकी बारी और फिर इन दोनों की बारी। ये बाहर बंधे हुए शेरा और शेरनी छोटी सी बछड़ी ऐसे पानी पी रही है। अभी जी ये भूसे वाला कमरा जो है ना ये भी साफ़ करना है सारा, ये गंद बला सारा उठाना है क्योंकि इधर भूसा रखना है
तो फिर ये तो सारा उठाना पड़ेगा। अच्छा जी, ये देखते हैं अभी दिन को उठाते हैं या शाम को उठाते हैं। अभी तो खैर दिन ही है, देखते हैं शाम को जो है ना उठाते हैं। अभी ये बकरी है, इसको पानी पिलाया है। अभी दूसरी बकरियां जो है ना उनकी तरफ चलते हैं, उनको पानी पिलाते हैं और फिर देखते हैं। अगर मूड बना तो साफ़ करते हैं, अगर साफ़ किया तो फिर आपके साथ शेयर करेंगे। अभी जी 5 हो गए हैं और बारिश जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा जो है ना गरज चमक रही है। बारिश बहुत ज़्यादा गरज चमक रही है और अल्लाह आपका भला करे, अल्लाह खैर ही करे, क्योंकि गंदम जो है बिल्कुल तैयार है। आज हमने कटाई शुरू करनी थी, सिर्फ बारिश की वजह से कटाई शुरू नहीं कर पाए। अभी ये दरख्त के नीचे खड़े हैं जी, ये खा रहे हैं। अच्छा, आप इसे अपनी ज़ुबान में क्या बोलते हैं ये ज़रूर बताइएगा। हम इसे अपनी ज़ुबान में पटवारी में लील बोलते हैं। ये इधर से खा रहे हैं ये जी, ये हमारी ज़ुबान में इसको लील बोलते हैं। बारिश से ही गरज चमक रही है जी, अल्लाह खैर करे। ये टेस्ट इनका बहुत मज़े का होता है। अभी ये दीवार पे बैठ के खा रहा हूँ। ये जी अभी दूसरे दरख्त के ऊपर आए हैं, इसके ऊपर बैठ के खा रहे हैं। इसकी मीठी भी है और इसका फल जो है ना जी वो मीठा है, ठीक है, और मज़े की है, बड़ी भी है और इस पे ज़्यादा भी हैं उस दरख्त की निस्बत से। अच्छा जी, रात हो चुकी है और बारिश जो है ना वो लगी हुई है। तकरीबन मगरिब के टाइम से ना अभी तक हल्की फुल्की बारिश जो है वो कभी तेज़ हो जाती है, कभी स्लो हो जाती है, और लेकिन बारिश जो है ना वो मुसलसल हो रही है। और सब दुआ कीजिएगा, क्योंकि जो गंदम है ना वो बिल्कुल तैयार है। पिछली वीडियो में भी यही बोला है, अभी भी यही बोल रहे हैं, क्योंकि पता है कि आप पूरे साल की मेहनत जो है ना अल्लाह पाक की ज़ात कभी भूखा तो नहीं सोने देती। अल्लाह पाक की ज़ात ने वादा किया हुआ है, लेकिन इंसान जो है ना उसके दिल में, भाई साहब क्या बताएं आप। अल्लाह पाक की ज़ात करम करे अपने प्यारे हबीब के सदके, आमीन सुमा आमीन। हाँ जी, तो सुबह हो गई है और अल्लाह आपका भला करे। बारिश जो है ना वो पूरी रात थोड़ी बहुत बारिश रही है, कभी तेज़ हो जाती थी, कभी आस्ता हो जाती थी, कभी रुक जाती थी। और अभी सुबह जो है ना तकरीबन 10-15 मिनट हुए हैं बारिश रुकी है और 9:30 पौने 10 का टाइम है। अच्छा, अभी जा रहे हैं जी। सुबह सुबह तो जवाद अली फार्म पे काम करता है, ये देखें, ये रास्तों पे पानी खड़ा है। अच्छा, तो अभी चल के ना करते हैं दुम्बे जो है ना, बारिश रुकी हुई है थोड़ी सी, उनको खोलते हैं, देखते हैं अगर वो घास वगैरह खाते हैं तो उनको खिलाते हैं। अभी देखिए गंदम इंतज़ार कर रही है कि कब कटाई शुरू होगी, लेकिन जब भी गंदम को की कटाई शुरू होगी, जब भी मौसम जो है ना वो अल्लाह आपका भला करे, मौसम ने थोड़ी सी मोहलत दे दी, तो ये जो गंदम आपको नज़र आ रही है ना ये 5 दिन में नज़र नहीं आएगी, 4 दिन 5 दिन, ठीक है। ट्रैक्टर से लोग कटाई करवाएंगे, हम खुद ट्रैक्टर से कटाई करवाएंगे और इसकी गड्डियाँ, हम बोलते हैं गड्डियाँ, बांध के ना इसका काम तमाम कर देंगे इंशाअल्लाह। ये जी घास जो है ना ये ईंटों से निकाल रहे हैं और जो आदली भी लगा हुआ है, हमारे चाचू हैं वो कैमरे के सामने नहीं आते। वो भी लगे हुए हैं और सारे मतलब ना मिलजुल के काम कर रहे हैं। और ये भूसे वाला कमरा एक साफ़ किया है, अभी सुबह बारिश थी ना जब, तब ये भूसे वाला कमरा जो है वो साफ़ हो गया, जहाँ पे बकरियां वगैरह अंदर कर दिया करते थे दुम्बे, ये कमरा साफ़ हो गया जी माशाल्लाह। और अभी ये साफ़ कर रहे हैं, ठीक है जी।
उम्मीद है जी आपको व्लॉग पसंद आया होगा। अगर व्लॉग पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अच्छा जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआ में हमें भी याद रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।